आज की जो मेरी वीडियो है वो है कहवा। आजकल के मौसम है, खांसी ज़ुकाम जो होता है उसके लिए ये कहवा बहुत अच्छा है। और ये कहवा किस तरह बनेगा, पहले हम जो है पानी लेंगे, एक छोटी सी केटल ले लें, पतीली ले लें, कुछ भी ले लें। उसमें आप डालें 1 टीस्पून कलौंजी, 1 टीस्पून मेथी दाना, आधी टीस्पून हल्दी, दालचीनी का टुकड़ा, 2 लौंगे, 3-4 जो है काली मिर्ची। ये पानी में डाल के हम इसको उबालेंगे। तकरीबन हम इसे 20 से 25 मिनट उबालेंगे और फिर इसको हम पिएंगे। आप देख सकते हैं कहवे का ये रंगत होगी, ये कलर जब आ जाएगा तो इसे इस्तेमाल किया जा सकता है। इसको पीना है, आप बच्चों को देंगे आधा कप और बड़े आधे से ज़्यादा भी ले सकते हैं। बच्चों को आप जब देंगे तो उसमें आप जो है शहद डालें या फिर गुड़ की चीनी डालें, गुड़ की। और बच्चे और बड़े अगर इसको ऐसे ही पिएं तो ज़्यादा मुफीद है। ये छान के पीने वाला है।